मेरे प्यारे विश्वासियों, विश्व सेवा आयुर्वेद में आप सबका स्वागत है। आइए आज आप सबके सेवा में सर्दी खांसी जुकाम का दवाई लेके आए हैं। वो भी आपके आसपास ही मिल जाएगा। ये है अणुसा के पत्ते, ये अणुसा है। तो आपको क्या करना है, इसको 8-10 पत्ते ले लेना है। ठीक है, 8-10 पत्ते ले लीजिए और 2 गिलास पानी और 20 काली मिर्च और 20 ग्राम मिश्री ले लीजिए। इसको अच्छे ढंग से उबाल लीजिए। जब ये 1 गिलास रह जाए पानी, तो उसको छान के आप सुबह आधी गिलास, शाम को आधी गिलास पी लीजिए। आपका सर्दी खांसी जुकाम बुखार ठीक हो जाएगा। ये आजमाया हुआ है, मैं खुद आजमाया हूँ। तो इसको ज़रूर आजमाइए और फ़ायदा उठाइए। जय श्री कृष्ण।